ये जो सीलिंग फैन है इसका स्विच ऑन करने के बाद ये घूम नहीं रहा, इसमें से आवाज़ आ रही है, खट खट और केर केर आवाज़ आ रही है और ये हाथ से घुमाने पर धीरे धीरे घूमता है। तो यहाँ पर देख सकते धीरे धीरे घूम रहा है और हाथ से घुमाने पर धीरे धीरे घूम रहा है। तो इस तरह की अगर प्रॉब्लम हो जाए तो आप इसे खुद रिपेयर कर सकते हैं। तो इसको देख सकते हैं हमने खोल लिया है और इसमें कस्टमर ने यहाँ पर दो डबल कैपेसिटर लगाया है। उन लोगों को लगा होगा शायद कैपेसिटर का प्रॉब्लम है, तो डबल कैपेसिटर लगाने के बाद भी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है। तो इसका जो प्रॉब्लम होता है इसकी कोयल की रूटर में प्रॉब्लम होता है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, फैन की सीलिंग फैन के 3 लाइन है। तो कभी भी सबसे पहले आपको इन तीनों लाइन को इस तरह से चेक करना है कि हमारा कोयल सही है कि नहीं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कंटिन्यूटी आ रहा है, इसमें देख सकते हैं, इसमें भी कंटिन्यू देख सकते हैं, ये तीनों में कंटिन्यूटी आ रहा है, यानी हमारा कोयल जो है बिल्कुल सही है। इसका रूटर में ही प्रॉब्लम है। जो प्रॉब्लम होता है मैं आपको खोल लेता हूँ, उसके बाद ही आपको दिखाऊंगा कि इसकी रूटर में क्या प्रॉब्लम होता है। तो सबसे पहले हमें कोयल की तीनों जॉइंट को चेक कर लेना है, उसके बाद ही हमें रूटर का जो प्रॉब्लम है देख लेना है। तो सबसे पहले हम इसको पिन वगैरह नट को खोल लेते हैं। खोलने के बाद आपसे दिखाएंगे कि इसका जो क्या प्रॉब्लम है और इसकी से सोल्यूशन करना है। तो यहाँ पर हमने निकाल लिया है और देख सकते हैं यहाँ पर जिसका जो प्रॉब्लम है मैं आपको बता देता हूँ। देख सकते हैं नीचे से हमने स्प्रिंग को उठा लिया और ये जो कोयल है ये इस बेयरिंग के अंदर इजीली अंदर जा रहा है और बाहर आ रहा है, मतलब यानी पूरा फ्री हो चुका है, लूज हो चुका है, जिसकी यही प्रॉब्लम की वजह से ये फैन धीरे धीरे घूम रहा है और कर आवाज़ आ रही है इसमें से। यानी ये जो रूटर है, रूटर का जो शाफ्ट है इस को बेयरिंग के साथ पूरा टाइट होके बैठना चाहिए, लेकिन यहाँ पर ये शाफ्ट घिस चुका है, जिसकी वजह से यहाँ पर पूरा लूज हो रहा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं रूटर और बॉडी में से हमारा जो गैप बचता है वो सिर्फ बाल के बराबर ही गैप बचता है, जिसकी वजह से अगर यहाँ पर रूटर प्ले हो जाए या घिस जाए तो यहाँ हमारे साइड में से फैन अटक जाता है और आवाज़ें आती है या बंद पड़ जाता है, जाम हो जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं पूरा घिस चुका है। तो अभी हम यहाँ पर कुछ भी ऐसे डाल के पूरा इसको टाइट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अगर कुछ भी डालेंगे तो ये क्या होगा, साइड ले लेगा। तो हमें यहाँ पर कट लगाना होगा टैंकी की और हैमर की मदद से। यहाँ पर देख सकते हैं इस टैंकी की मदद से इस रूटर की जो अंदर का शाफ्ट है इसमें इस तरह से 3-3 करके टाका लगाएंगे और घुमाएंगे और चारों तरफ ऐसे 3-3 टाका लगा के इसमें पूरा घुमा के चारों तरफ टाका लगाएंगे। इस तरह से देख सकते हैं हमने टाका लगा दिया है। तो इस तरह से चारों तरफ हम बराबर टाका लगाएंगे, ज़्यादा बड़ा नहीं और ज़्यादा छोटा नहीं, बस मीडियम साइज़ के हिसाब से आपको टाका लगाना है। तो अब हम यहाँ पर बिठाएंगे तो देख सकते हैं ये बिल्कुल अंदर नहीं जा रहा है, लेकिन ये जाम हो चुका है, इसको ज़ोर से अंदर डालना होगा। देख सकते हैं पूरा अंदर नहीं जा रहा है। तो अभी हम स्प्रिंग वगैरह को डाल लेते हैं और उसके बाद हैमर से इसको धीरे धीरे अंदर डालेंगे। तो देख सकते हैं अभी ये फ्री इजीली नहीं जा रहा है। तो इसका यही प्रॉब्लम होता है कि अगर बेयरिंग रूटर की जगह घिस जाए तो हैमर से आप मार सकते हैं, लेकिन हैमर के जगह अच्छा होगा आप कुछ भी प्लास्टिक या काट का डाल के इस तरह मारेंगे, वरना यहाँ पर रिपीट हो जाएगा। तो इस तरह से किसी भी चीज़ को ऊपर रख के हैमर से मारना है और ये धीरे धीरे देख सकते हैं अंदर जा रहा है, लेकिन ये पूरा पहले के मुकाबले देख सकते पूरा टाइट है और यहाँ पे ये अभी फ्री घूम रहा है, देख सकते हैं। लेकिन पहले क्या होता था, ये प्ले हो जाता था। तो अभी हम कोयल की तीनों लाइन को सीरीज लैम्प द्वारा चेक करेंगे। अगर इसमें हम सीरीज लैम्प लगाएंगे तो यहाँ पे हमारा मैग्नेट होगा और कोयल में से आवाज़ें आएगी, तो हमारा लाइन तीनों सही होगा। तो यहाँ पर हमने सीरीज लैम्प और चालू कर दिया है, यहाँ पर देख सकते हैं स्विच ऑन कर दिया है। इन दोनों का आपस में टच करेंगे तो यहाँ पर हमारा 100 बल्ब का बल्ब जलेगा। तो यहाँ पर दो तीनों में लगाएंगे, हमारा बल्ब भी जलेगा और इसमें आवाज़ें भी आएगी, तो हमें मालूम पड़ जाएगा। तो यहाँ पर हमारा कोयल जो है बिल्कुल सही है। देख सकते हैं यहाँ पर ये हमारा लाइट जल रहा है और इसमें भी हमारा लाइट जल रहा है। यहाँ देख सकते हैं स्पार्किंग हो रहा है और लाइट भी जल रहा है, लेकिन आपको शायद दिखाई नहीं दे रहा है। लेकिन यहाँ पे आवाज़ वगैरह सब कुछ सही आ रहा है, यानी हमारा तीनों लाइन सही है। इसका जो रूटर था यही घिस चुका था, इसका यही प्रॉब्लम है। अभी हम इस फैन को लगा देंगे और अगर ऊपर वाले साइड भी आपको इस तरह से फ्री नज़र आए तो यहाँ पर देख सकते हैं कितना फ्री और टाइट होके बैठ चुका है, अभी प्ले भी नहीं है। तो इस तरह से आप अगर प्ले हो जाए, बेयरिंग की जगह रूटर की शाफ्ट घिस जाए तो इस तरह से आप कर सकते हैं। अगर ऊपर वाला ढक्कन लगाते समय आपको फ्री नज़र आए तो यहाँ पर बेयरिंग की जो जगह है ऊपर वाला साइड, यहाँ भी आप टका लगा सकते हैं। तो ऊपर वाला जगह हमारा सही है, तो ऊपर वाले प्लेट को अभी हम लगाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं अंदर नहीं जा रहा है, लेकिन ज़ोर से मारना पड़ रहा है। लेकिन
मारना पड़ रहा है तो ये हमारा सही है। अगर फ्री में अप एंड डाउन होता है तो हमारा ऊपर वाला भी घिस चुका है। तो यहाँ पर भी बेयरिंग की जगह हमें इस तरह से सेम कट लगाना होगा। तो अभी हम फ़ैन को जो है लगा देते हैं और आपको घुमा के दिखाएंगे। और उसके बाद आपको एक चीज़ बता देते हैं, अगर इस तरह से आप काम करेंगे तो आपका ये जो फ़ैन है आपको इस तरह से जाम नज़र आएगा। देख सकते हैं इस तरह से अभी जाम कर रहा है, एक जगह अटक रहा है। तो आपको टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, क्योंकि हम जब रूटर को ज़ोर से अंदर डालते हैं तो हमारा बेयरिंग इधर उधर थोड़ा टेढ़ा हो जाता है, जिसकी वजह से ये साइड ले लेता है। तो हमें इस तरह से हमारे साइड में मारना है, क्योंकि हमने नीचे वाला बेयरिंग की जगह को बनाया है, इसलिए नीचे वाला बेयरिंग को नीचे से इस तरह से हमर से आपको राउंड करके मारना है। नीचे ऊपर इस तरह से धीरे धीरे मारना है। तो ये देख सकते हैं कि पहले के मुकाबले ये काफ़ी फ्री हो चुका है। तो अभी भी थोड़ा जाम है, तो अभी भी इस तरह से आप मारेंगे। जब तक आपका फ्री ना हो जाए तो नीचे ऊपर आपको इस तरह से हमर से थोड़ा थोड़ा मारना है। ज़्यादा ज़ोर से नहीं मारना है, बस धीरे धीरे बस हाथ की प्रेशर से ही मारना है, इससे ज़्यादा नहीं। तो देख सकते हैं काफ़ी फ्री हो चुका है। तो अभी हम लास्ट एक बार नीचे की तरफ कर लेते हैं। तो नीचे को आप इस तरह से घुमा के मारेंगे तो आपका बेयरिंग जो है साइड ले लेगा, तो ये बराबर हो जाएगा। तो अभी देख सकते हैं हमारा मोटर जो है बिल्कुल फ्री हो चुका है, शाफ्ट अभी बिल्कुल जाम नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर इस तरह से मार देंगे। अगर फिर भी आपको जाम नज़र आए, जब तक आपका फ्री ना हो तो नीचे ऊपर आपको इस तरह से मारना है। तो देख सकते हैं पहले फ्री हो चुका है और अभी हम कैपेसिटर लगा देते हैं। तो अभी हम स्विच ऑन कर दिया है। तो देख सकते हैं फैन हमारा बिल्कुल ओके हो चुका है, घूम रहा है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो फिर से बंद करेंगे और फिर से आपको स्विच ऑन करके दिखा देते हैं। तो देख सकते हैं तो फैन हमारा बराबर घूम रहा है। पहले इसका घूम नहीं रहा था, हाथ से घुमाने पर घूमता था और आवाज़ करता था, लेकिन अभी बिल्कुल फ्री हो चुका है, इसमें कोई आवाज़ नहीं है और बिल्कुल फ्री घूम रहा है। तो इस तरह से आप कर सकते हैं।